और इस वक्त हमारे साथ उत्तरकाशी के एसपी राजीव सारू फोन लाइन पर मौजूद हैं। राजीव जी, इस वक्त किस तरह के हालात वहां पर बने हुए हैं? तबाही भारी हुई है बादल फटने से? देखिए जो रात कल जो बारिश हो रही है पिछले 24 घंटे से, यहाँ पे सिचुएशन थोड़ी सी ग्रिम रात को हुई थी, बट यहाँ पे अब सिचुएशन अब नॉर्मल हो रही है। वाटर लेवल है वो अभी रिसीड कर रहा है, लेकिन जहाँ पर ये गंगोरी क्षेत्र जहाँ पे कल ये प्रॉब्लम हुई थी फ्लैश फ्लडिंग की, वहाँ पे भी अभी स्थितियों पे नजर रखी जा रही है। रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन इज ऑन फुल स्विंग। जी, इसके साथ ही राजीव जी, जो हमारी बात हुई हमारे संवाददाता से, उन्होंने ये भी बताया कि जिला अधिकारी से संपर्क करना खासा मुश्किल हो रहा है। संपर्क के जो संपर्क जो है वो मुश्किल वहां पर हो रहा है। लेकिन इसके साथ ही साथ कितने लोगों की मौत की खबर है? कितने लोग जो हैं अपनी जान गंवा चुके हैं? क्या इसको लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको? देखिए, उत्तरकाशी बहुत ही सीमांतवर्ती इलाका है। डीएम साहब वो स्वयं अपने मौके पे रह के हम लोग वहाँ पे स्थितियों को नियंत्रित कर रहे हैं, तो संपर्क तो उस समय में उसमें पॉसिबल नहीं हो पाता। लेकिन ये जो कल की जो घटना जो हुई है, इसमें हम लोगों ने 3 अपने जवानों को लूज किया है, जिन्होंने इवैक्यूएशन कराते समय दे हैव फ्लोन इनटू द रिवर। जी, आम लोगों की भी जान माल की हानि की कुछ खबर आप तक पहुंची है राजीव जी? देखिए, कैजुअलिटीज तो हुई हैं। अभी तो जो कैजुअलिटी जो बताई जा रही हैं वो 7 बताई जा रही हैं, इसमें इंक्लूडिंग 3 ये जो हमारे फायर सर्विस के जो कर्मी हैं। जी, सिचुएशन जो को अभी कंट्रोल में किया जा रहा है। आईटीबीपी इंक्लूडिंग हमारी जो अपनी पुलिस फोर्स है, पीएसी, यहाँ पे मौके पे रह के हम लोग रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन इसमें चला रहे हैं। जी, थैंक यू। जी, इसके साथ ही आपसे ये भी जानना चाहेंगे राजीव जी कि संपर्क साधने की आप किस तरह से कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह की तबाही मची है उसे देखते हुए जाहिर सी बात है कि संपर्क साधना एक चुनौती से कम नहीं होगा इस वक्त। देखिए, हमारे अभी जो मोबाइल टावर्स हैं वो ये सर्विस प्रोवाइडर से बात करके जा रही है, ये सारे ऑपरेशनल है, और साथ साथ हमारा पुलिस कम्युनिकेशन भी है, वो भी हमारा दुरुस्त है। उससे हमारे पूरे कोऑर्डिनेशन और कम्युनिकेशन उसमें पूरा हो रहा है। सिचुएशन जो है अब नॉर्मलाइज अब हो जाएगा। अब ये बारिश को देख के हम वॉचफुल हैं। शुक्रिया राजीव स्वरूप जी। राजीव स्वरूप जी, अगर आप हमारे साथ मौजूद हैं तो आपसे ये भी हमारा संपर्क राजीव स्वरूप जी से टूट गया, लेकिन वो बता रहे थे, ये उत्तरकाशी के एसपी राजीव स्वरूप जी ये बता रहे थे कि स्थिति को दोबारा से नियंत्रण में लाने की कोशिश हो रही है, सामान्य करने की कोशिश हो रही है। संपर्क धीरे धीरे साधा जा रहा है। वाटर लेवल जो है, पानी का स्तर, वो धीरे धीरे वाटर लेवल जो है वो रिसीड कर रहा है। ये जानकारी दे रहे थे हमें उत्तरकाशी के एसपी राजीव स्वरूप। और इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं गढ़वाल के कमिश्नर कुणाल शर्मा। कुणाल जी, ताजा जानकारी आपके पास क्या आ रही है? किस तरह की स्थिति बनी हुई है गढ़वाल इलाके में? इस समय पानी का लेवल काफी रिसीड कर गया है, बारिश भी हल्की हो गई है, तो 3-4 बेटर एंड अंडर कंट्रोल। अभी तक हमें जो सूचना प्राप्त हुई है उसमें गंगोरी पुल करीब 12 बजे रात को 12-12:30 बजे टूट गया था। उसके पास ही एक फायर ब्रिगेड का स्टेशन है, वहाँ पे 3 फायर ब्रिगेड कर्मी मिसिंग हैं। वो लोगों को रिहेबिलिटेट और बचाने में लगे हुए थे, तो उनके सक्सेस नहीं हो पाया है। इसके अलावा वहाँ एक सन्यासी थी, तो जब ये पुल गिरा तो ऊपर से मलबा आया, वहाँ 20-30 मकान इस मलबे की चपेट में आ गई, तो उसमें एक सन्यासी बाहर नहीं निकल पाए, तो उनकी डेथ की हमें सूचना है। उसके अलावा ये जो मकान गंगोरी पुल को से पहले वहाँ जितने भी मकान थे उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने सबको इवैक्यूएट करा लिया था। करीब 50 फैमिलीज को वहाँ से इवैक्यूएट करा लिया गया था, तो कोई मेजर ऐसा वहाँ लॉस नहीं हुआ। अलबत्ता पानी बहुत तेज था, और इसका अंदाज इसलिए लगा सकता है वहाँ उत्तरकाशी बाईपास पे बीआरओ का एक पुल है जो 13 मीटर ऊंचा है, और उस 13 मीटर ऊंचा पुल के ऊपर से पानी निकल रहा था कल ये स्थिति थी। जी बिल्कुल, कंट्रोल एंड दे आर गेटिंग नॉर्मलाइज्ड एंड वी होप कि आईटीबीपी इज ऑलरेडी ऑन जॉब। उसमें जो पुल टूटा है उसमें हमने आर्मी से रिक्वेस्ट की है कि वो वैली ब्रिज बीआरओ को उपलब्ध करा दें। बीआरओ इज ऑल्सो मेकिंग एफर्ट, और things are better and under control.
जी, तो आप कह रहे हैं कुणाल जी की स्थिति नियंत्रण में है। इसके साथ ही भूस्खलन की वजह से NH58 जो है वो बंद पड़ गया है, हजारों यात्री फंसे हुए हैं, उसको लेकर कोई जानकारी आपके पास आ रही हो? ये गंगोत्री में तो चूंकि गंगोत्री तक तो यात्री पहुंच नहीं पाए थे, तो जो यात्री थे उनको पहले ही बड़कोट में रोक दिया गया था। वहाँ गंगोत्री में यात्रियों को होने की संभावना बहुत कम है। हमने यात्रा को 2 दिन के लिए बंद कर दिया है। ऋषिकेश से ऊपर यात्रा की जो गाड़ियां हैं, ये यात्री हैं, उनको हमने मना कर दिया है कि ऊपर कोई नहीं जाएगा। 2 दिन के लिए हमने यात्रा को रोक दिया है और 2 दिन के बाद मौसम देखने के बाद फिर आगे उनको बताएंगे कि क्या करना है। जी, के लिए स्कूल भी यहाँ, क्योंकि मौसम का अनुमान था कि बहुत हैवी टू वेरी हैवी होगी, 2 दिन के लिए पर्वतीय क्षेत्रों में स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं। तो वी आर टेकिंग ऑल द प्रिकॉशंस एंड वी आर ट्राइंग टू डू द बेस्ट।